हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप लोगों का फिर से स्वागत है एक बार मेरे चैनल में। और आज मैं जिस मेडिसिन की बात करूंगी वो देख सकते हैं आप, त्रिभुवन कीर्ति रस, जो कि एक असरदार और बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है। और इसका प्रयोग मेनली बुखार में दिया जाता है। इसको किसी भी तरह के बुखार में, वायरल फीवर में इसको दिया जाता है। मुख्य रूप से ये बुखार के अलावा इन्फ्लेमेटरी डिजीज़, नसों के दर्द या इसके अलावा जो है गले में खरांश वगैरह में भी इसको दिया जाता है, और कफ कोल्ड में भी इसको दिया जाता है। इसके मुख्य घटकों की बात करें तो काली मिर्च, पीपली, सुहागा, त्रिकटु, वस्तनाभ आदि जड़ी बूटियाँ इसमें जो है होती है। इसके जो अन्य लाभ है, कफ कोल्ड यानी कि सर्दी जुकाम, पाचन तंत्र के रोगों में, गले के टॉन्सिल और बलगम की वृद्धि हो जाने पर भी इसको दिया जाता है। इसके अलावा गले में बार बार सूजन आने पर भी इसको दिया जा सकता है। मेदनाशक ये है, यानी कि मोटापे को कम करने वाली, दाढ़ की सूजन, जैसे दांतों में दर्द होता है, दाढ़ में सूजन आ जाती है, तो उस समय भी इसको दिया जा सकता है। अब इसकी मात्रा की बात करें कि कितनी मात्रा में इसको लेना चाहिए, तो 125 mg अधिकतम इसको ले सकते हैं, शहद के साथ या फिर अदरक के रस के साथ। अधिकतम 2 सप्ताह तक आप इसका सेवन कर सकते हैं, बड़ों में भी और बुजुर्गों में भी। बच्चों में ये मात्रा अलग होगी। इसके अलावा इसकी जो सहायक औषधियाँ होती हैं, इसके साथ और भी दवाइयाँ दी जाती है। वो है नारदीय लक्ष्मी विलास रस, केशर गुग्गुल और दशांग लेप भी इसके साथ दे सकते हैं। पेशेंट की जो हिस्ट्री होगी, जिस तरह के उसमें सिम्टम होंगे। और इसके अलावा बात की जाए कि इसके साइड इफ़ेक्ट, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं, तो कुछ लोगों में इसके सेवन से घबराहट, पसीना आने लगता है, सिर घूमने लगता है, हृदय गति जो है कम हो जाती है। तो इसलिए इसका सेवन करते समय शुरुआत में जो है कम मात्रा में इसका सेवन किया जाए, और उसके बाद जब आपको लग जाए कि ठीक है, हमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं हो रहे हैं, तब इसका जो है मात्रा बढ़ा दी जानी चाहिए। इसके अलावा किसी लोगों किन्हीं में एसिडिटी की शिकायत होती है, तो उसके लिए जो है थोड़ा सा इसके साथ प्रवाल पिष्टी को मिला दिया जाए तो ये बेनिफिशियल हो जाती है। अब बात करें कि ये कहाँ मिलती है, किसी भी मेडिकल स्टोर में मिल जाती है। इसका जो प्राइस होता है वो 50 से 100 रुपये के बीच में होता है, और सरकारी अस्पताल में तो आप इसको निःशुल्क रूप से ले सकते हैं। तो ये थी आयुर्वेदिक औषधि त्रिभुवन कीर्ति रस, जो कि बहुत ही बेनिफिशियल है वायरल फीवर में, और इसके अन्य लाभ भी मैंने आपको बता दिए हैं। तो यही था आज के वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।